एड की। पूरी टीम बहुत कोऑपरेटिव है, स्पेशली मनीष जी, कल्पेश भाई, प्रशांत भाई, इंस्टॉलेशन वगैरह में सबने बहुत हेल्प की और बहुत अच्छा इंस्टॉल किया है। हर तरह से कोऑपरेट करते हैं। मैं सबको सजेस्ट करूँगा कि जिस हिसाब से ये कोऑपरेट करते हैं और इनकी मशीन का परफॉर्मेंस है तो फ्यूजन ठीक अपने को मशीन लेनी चाहिए। ऑलरेडी मेरे पास एक मशीन है, पर जो सर्विस और ये मिली है फ्यूजन से वो और कोई नहीं दे पाता। Coromor architecture. It was located in Tamil Nadu, Pudukkottai state district, and we were introduced a new machinery. Company name is Fusion. It was very helpful to us, and the labors are very helpful and more like a friendship. हेलो, मेरा नाम हेमंत शाह है। मैं होम एंटरप्राइज में काम करता हूँ और मैं फ्यूजन का मशीन का सर्विस का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है। Hello everyone, this is Vedant Samaria from Bobby Art Gallery. It's been a month. We ordered for a CNC router machine. We got it installed yesterday, and the whole Fusion team is amazing. Right from booking to designing to installation, they have helped us throughout. So thank you Fusion team and all the best. मेरा नाम ओम पटेल है। ये हमारी कंपनी ओम आर टीम है। ये वसई चिंचोटी नाका पे स्थित है और ये मशीन फ्यूजन CNC से लिया था 1 साल पहले। अभी तक एकदम मस्त चल रहा है और कल्पेश भाई जो फ्यूजन CNC के सर्विस मैनेजर है तो वो हमको सर्विस एकदम फर्स्ट क्लास देते, आगे प्रॉब्लम सॉल्व जैसे छुट्टियों में कर देते हैं, तो आपको सर्विसिंग का कोई टेंशन नहीं है और ये मशीन है अच्छा चल